हेलो एंड वेलकम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में करने वाले हैं क्रेट ओपनिंग। जो आपको पता है आज न्यू क्रेट आया है, फायर क्रेट दोस्तों। और इसमें मैंने बीसी बिल्कुल नहीं लगाई, मेरे को बिना बीसी लगाए मिल गई है M4 की स्किन। और मुझे उजी की तो चाहिए नहीं है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो गाइस, कैसी लगी आपको क्रेट ओपनिंग अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।